All right. Good morning, guys. Good morning, everyone. थोड़ा सा ऑडियो में प्रॉब्लम आ गया था जिसकी वजह से थोड़ा लेट हो गई. All right. जल्दी से बता दीजिए, ऑडियो वीडियो क्लियर है क्या? ऑडियो वीडियो क्लियर है बता दीजिए. Is the audio and the video very clear, ladies and gentlemen? Good morning, good morning, good morning, everyone. Good morning. ठीक है, audio video clear है, चलिए. Okay, great, wonderful. So हम लोग चलिए. Good. I believe last day's session must have been a good value addition to your preparation, right? Shivam was there and he had great inputs for everyone in order to go to a B school, right? We discussed about lot many parameters, lot many other things. So I'm sure that will make a lot of difference in your preparation. We are talking about logical connectives, ladies and gentlemen, today. Logical connectives, pichli class mein we have already talked about the basic and the fundamentals, and we were in the process of discussing questions. And we'll start with discussing questions, okay? theek hai. Because of the changing weather, I have a back throat these days for the last couple of days, because of which I was not able to take class on Saturday. Today also I have difficulty speaking, so I will not be very fast, okay? I'll just give you 15 questions and we will solve 15 questions together, ladies and gentlemen. Okay, Shikhar Mehrotra is saying it was a wonderful session. Darshika is saying it was a great session. Very nice, right? Things need to be wonderful and great, right? We try to bring the best of the sessions. On Sunday also, I'm calling a next Sunday, I'm again calling a very special guest for all of you, and you will really like him, right? So every time we keep on asking for wonderful people to come every Sunday and give you people something which motivates you and keeps you on the track of getting the top-notch IIMs, okay? So we keep on calling some wonderful people, okay? And if at all you have some topic in mind on which you would like to have a session next Sunday, which you feel that there's a lot to be talked about, you can definitely write us in the comment section or in the chat box, and we'll try to conduct a session on that topic. And alright, so let's go to solving the questions, ladies and gentlemen, okay? Question number 5, 6, we had already done I think we had done this question. Did we do this question? You can see the tiger only if you go to circus. ये वाला question हुआ था कि नहीं हुआ था बता दो मेरे को यार. शायद हो गया था, ये भी हो गया था. Fair वाला question, I will marry richer, ये भी हो गया था. Alone in Australia, you can see kangaroo, ये भी हो गया था. You cannot catch the fish unless it is summer, ये भी हो गया था. Right? We were doing question number 16. Ruksana attends the class provided she goes to school. ठीक है, चलो 16th वाला question को करना है हम लोगों को. ठीक है, 16th वाला question को हम लोगों को करना है. आप लोगों को मैं देता हूँ 30 seconds, ladies and gentlemen, 30 seconds, और 30 seconds में या फिर 30 seconds में 40 seconds में आप लोग ये question को जल्दी से करके दिखाओगे, और फिर मैं ये question करूँगा आपके लिए. जल्दी से चलिए करिए बेटा, चलिए जल्दी से करिए सभी लोग. चलिए अच्छी बात है, हो गया था तो आगे क्वेश्चंस को करते हैं बेटा, जल्दी करिए. 16th क्वेश्चन. सभी लोग सॉल्व द क्वेश्चन. ओनली इफ
चलिए देखो यार, इफ के केस में, चलो इफ के केस में क्या होता है यार, कॉज अंदर होता है और इफेक्ट बाहर होता है, ठीक है, ये तो सभी को लोगों को मालूम है इफ के केस में, और ओनली इफ के केस में, ओनली इफ के केस में क्या होता है बताओ, कॉज बाहर होता है और इफेक्ट अंदर होता है, ठीक है। अब ये स्टेटमेंट को पढ़ो, ये स्टेटमेंट क्या है, रुखसाना अटेंड्स द क्लास प्रोवाइडेड शी गोज टू स्कूल, प्रोवाइडेड का मतलब क्या होता है बेटा, इफ, इफ शी गोज टू स्कूल, इफ के तुरंत बाद वाली चीज बताओ क्या होती है, कॉज होती है, इफ के पहले वाली चीज क्या होती है बच्चा, इफेक्ट होती है। सो इफ शी गोज टू स्कूल कॉज हो गया, तो कॉज में क्या यहां पे लिख देंगे बेटा हम लोग, कॉज में लिखेंगे रुखसाना, रुखसाना गोज टू स्कूल, और इफेक्ट में क्या हो जाएगा, अटेंड्स द क्लास, तो यहां पे क्या हो जाएगा, अटेंड्स द क्लास, ठीक है। चलो तो अंदर हो जाएगा गोज टू स्कूल, बाहर हो जाएगा अटेंड द क्लास, कॉज यहां पे हो जाएगा, इफेक्ट बाहर हो जाएगा बेटा। चलो देखते हैं आंसर कौन सा होगा, ए बी, ए क्या बोलता है, रुखसाना वेंट टू स्कूल, ठीक है, बी क्या बोलता है, रुखसाना अटेंडेड द क्लास, गोज टू स्कूल अटेंडेड द क्लास, ए बी, वेंट टू स्कूल, वेंट टू स्कूल, रुखसाना अटेंडेड द क्लास, आई थिंक ए बी बिल्कुल परफेक्ट पेयर है, बाकी ये वाला बिल्कुल सही आंसर बनाता है फर्स्ट वाला, बाकी आंसर क्यों नहीं होगा, चलो एक बार देख लेते हैं, बी ए, बी क्या बोलता है, रुखसाना अटेंडेड द क्लास, अटेंडेड द क्लास, ए क्या बोलता है, वेंट टू स्कूल, जा भी सकती है नहीं भी जा सकती है, यानी कि ये वाला गलत हो गया बेटा। सी डी, सी क्या होता है, रुखसाना डिड नॉट अटेंड द क्लास, अटेंड नहीं किया क्लास को, डी क्या बोलता है, रुखसाना डिड नॉट गो टू स्कूल, अटेंड ही नहीं किया तो स्कूल भी नहीं गई, इसका मतलब सी डी भी करेक्ट है, ए बी भी करेक्ट है, सी डी भी करेक्ट है। ए सी क्या बोलता है, ए रुखसाना वेंट टू स्कूल, सी क्या बोलता है, रुखसाना डिड नॉट अटेंड द क्लास, ये तो नहीं हो सकता, यानी कि या तो अंदर से बाहर वाला ए भी करेक्ट हो सकता है, या फिर बाहर से अंदर नेगेटिव वाला, डिड नॉट अटेंड द क्लास, डिड नॉट गो टू स्कूल, सी डी भी यही बोलता है, सी क्या बोलता है, डिड नॉट अटेंड द क्लास, डिड नॉट गो टू स्कूल, सी डी भी करेक्ट है, यानी कि इसका आंसर बताओ क्या हो जाएगा बेटा, ए बी और सी डी, ठीक है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जब भी हम लोग को दो ऑप्शन ऐसे आ जाए तो हमेशा हम लोग पॉजिटिव वाले को आंसर पिक करते हैं बेटा, यानी कि दो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन में अगर आइदर का ऑप्शन नहीं है आपके पास तो आप नेगेटिव वाले को पिक कर लेंगे, तो ऐसे में आंसर बताओ क्या हो जाएगा बेटा, ए बी इज द बेस्ट आंसर टू मार्क, अगर ए बी एब्सेंट होता तो हम लोग सी डी को मार्क करेंगे। फिर से याद रखेंगे, दो ऑप्शन अगर आपके पास आते हैं और दोनों के, एक पॉजिटिव वाला और एक नेगेटिव वाला, और अगर आइदर का ऑप्शन नहीं है आपके पास तो आप पॉजिटिव वाले को आंसर पिक करेंगे बेटा, और यहां पे आंसर क्या हो जाएगा बच्चा, ए बी का आंसर हो जाएगा। क्या ये कॉन्सेप्ट सबको क्लियर है कि नहीं, अगर ए बी नहीं दिया होगा तो आपका आंसर सी डी हो जाएगा, नेगेटिव वाला हो जाएगा, अगर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों दिया गया है तो हमारा करेक्ट आंसर हम लोग जो पिक करते हैं वो हमेशा पॉजिटिव में पिक करते हैं बच्चा, नेगेटिव में पिक नहीं करते हैं, ठीक है। अगर नहीं होता पॉजिटिव वाला तो नेगेटिव वाला डेफिनेटली मार्क करना था आप लोग को आंसर। इज दैट क्लियर विथ एवरीबॉडी, जल्दी से मेरे को लिख के बताओ सबको समझ में आया कि नहीं आया ये क्वेश्चन, सबको लिख के आया, सब लोग लिख के बताओ मेरे को, फर्स्ट वाला भी करेक्ट है, थर्ड वाला भी करेक्ट है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, लेकिन जब दोनों दी जाए तो हम लोग पॉजिटिव वाले को आंसर प्रेफर करते हैं, या फिर आइदर वन और टू प्रेफर करेंगे, चूंकि हमारे पास आइदर वन और टू का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है इसलिए हम लोग फर्स्ट वाले को पिक करेंगे और उसको आंसर मार्क करेंगे, ठीक है। नेगेटिव वाले को क्यों कम स्ट्रेंथ मिलती है ये मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को, आप लोग को ये बताऊंगा कि क्यों पॉजिटिव और नेगेटिव में पॉजिटिव वाले को आंसर बेटर मार्क करते हैं हम लोग, आई विल टेल यू, बट अगेन अभी एक अभी के लिए याद रखो कि पॉजिटिव वाले को हम लोग चूज करते हैं, ओके ठीक है, सभी लोगों को समझ में आना चाहिए ये। क्वेश्चन नंबर 17 जल्दी करिए बेटा, क्वेश्चन नंबर 17 जल्दी करिए बच्चा, आंसर्स तो आए नहीं आप लोग के साइड से,
चलिए मैं एक्सप्लेन करना शुरू करता हूं. यू कैन ट्रेवल दैट फास्ट ओनली इन स्पेस. ओनली इन स्पेस कॉज हो गया बेटा, ये क्या हो गया बेटा, इफेक्ट हो गया. ओनली इन स्पेस कॉज है, और ओनली के केस में कॉज को बाहर बनाते हैं और इफेक्ट को अंदर बनाते हैं. कॉज को बाहर बनाते हैं और इफेक्ट को अंदर बनाते हैं. कॉज क्या है बेटा मेरा, स्पेस है ना, और इफेक्ट क्या है बेटा, ट्रैवल. ट्रैवल दैट फास्ट, ट्रैवल दैट फास्ट. चलो अच्छी बात है. तो हमारे पास कॉज बाहर है क्योंकि ओनली का केस है, इफेक्ट अंदर है. कॉज क्या है, यू आर इन स्पेस, ट्रैवल दैट फास्ट. ठीक है, यहां पे लिख लेते हैं, यू आर इन स्पेस और ट्रैवल दैट फास्ट. चलो डी भी देखते हैं बेटा. डी क्या बोलता है, यू आर नॉट इन स्पेस, यू आर नॉट इन स्पेस, तो अंदर यू डू नॉट ट्रैवल दैट फास्ट होना चाहिए. बी क्या बोलता है, यू कैन नॉट ट्रैवल दैट फास्ट, यू आर नॉट इन स्पेस, यू कैन नॉट ट्रैवल दैट फास्ट. यानी कि डी बी हमारा एक काफी यू नो हेल्दी आंसर है. बट लेट अस सी, कोई पॉजिटिव वाला तो स्टेटमेंट नहीं दिया हुआ है, क्योंकि अगर पॉजिटिव वाला आ जाएगा तो हमारा नेगेटिव वाला आंसर बैठ जाएगा, वो वाला आंसर हो जाएगा. तो एक बार चेक कर लेते हैं, अगर ऐसा नहीं है तो आंसर फर्स्ट हो जाएगा बेटा. चलो देखते हैं. ए सी, यू आर इन स्पेस, यू आर इन स्पेस, ये तो आंसर हो ही नहीं सकता, बाहर पॉजिटिव से कोई आंसर नहीं आता है. बी डी, बी क्या बोलता है, यू कैन नॉट ट्रैवल दैट फास्ट, यू कैन नॉट ट्रैवल दैट फास्ट. तो ये अंदर वाला नेगेटिव हो गया, इससे भी आंसर नहीं निकलता. याद रखिएगा, या तो अंदर पॉजिटिव होना चाहिए तो आंसर निकलेगा, या बाहर नेगेटिव होना चाहिए तो आंसर निकलेगा. ठीक है, तो हमारे पास तो एक में बाहर नेगेटिव निकल गया, बाहर पॉजिटिव निकल गया, एक में अंदर नेगेटिव निकल गया, तो आंसर नहीं निकलेगा. ए बी, ए क्या बोलता है बेटा, यू आर इन स्पेस, यू आर इन स्पेस, बाहर पॉजिटिव निकल गया तो फिर से कोई आंसर नहीं हो सकता. इसका मतलब बेस्ट आंसर हमारे पास कौन सा है बेटा, फर्स्ट वाला अवेलेबल है, डी बी. बोलो सबको समझ में आया कि नहीं आया, बोलो सबको समझ में आया कि नहीं आया. अच्छा देखो, एक पॉइंट और है यार, आप लोग सभी लोग जानते हो कि अगर कंसेंट्रिक सर्किल है और इसमें वेन डायग्राम के बेसिस पर कोई कंक्लूजन निकालना है, तो हमारा दो ही कंक्लूजन है, अंदर वाला पॉजिटिव तो बाहर वाला भी पॉजिटिव होगा, और अगर बाहर वाला नेगेटिव तो अंदर वाला भी नेगेटिव होगा. तो ये बात समझ में आना चाहिए ना कि यार कंक्लूजन हमारा, अगर ये एक्स है और ये वाई है, तो दो ही टाइप के कंक्लूजन हो सकते हैं. पहला एक्स और वाई, पॉजिटिव और पॉजिटिव, पॉजिटिव एक्स पॉजिटिव वाई, या दूसरा हो जाता है माइनस वाई माइनस एक्स. अब कोई कंक्लूजन में प्लस वाई आ रहा है तो हम लोग तो पहले ही मान सकते हैं ना कि ये आंसर हो ही नहीं सकता है. ठीक है, या फिर हम लोग माने कि माइनस एक्स आ रहा है पहले, तो हम लोग जान सकते हैं कि इंसान आंसर नहीं आ सकता. आंसर आने के लिए या तो पहले पहले आपके पास पॉजिटिव, इसको याद रखना, इसको कहते हैं हम लोग सी एन. क्या बोलते हैं बेटा, सी एन. कॉज जब यस होता है तो आंसर निकल सकता है, या इफेक्ट नो होता है तो आंसर निकल सकता है. कॉज नो दे दिया तब तो आंसर ही नहीं निकलेगा, इफेक्ट यस दे दिया तो आंसर निकल ही नहीं सकता है. ठीक है, ये एकदम क्लियर होना चाहिए. बोलो सबको समझ में आया, अगर पॉजिटिव ना हो बस नेगेटिव दिया हो तो भी आंसर होगा कि क्या, बी डी. बी डी, बी डी नेगेटिव में बी क्या बोलता है बेटा, यू कैन नॉट ट्रैवल दैट फास्ट. बेटा मैंने बोला ना कि कॉज यस पे ही आंसर निकलता है, यहां पे कॉज क्या है बेटा, नो है. कॉज नो पे आंसर नहीं निकलता है बेटा, आपको समझ में आना चाहिए. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, 18th वाला क्वेश्चन. 18th वाला क्वेश्चन जल्दी करिए बेटा. देखो, द बुक एक्स इज आइदर अ डिक्शनरी और अ थियोसॉरस. ठीक है, बुक एक्स जो है वो या तो डिक्शनरी है या फिर थियोसॉरस है. अब आइदर का केस मैं पहले समझा देता हूं आप लोगों को, इससे पहले कि इस किताब में मैं इसमें आगे बढ़ाऊं, आइदर का केस मैं समझा देता हूं. ठीक है, केस ऑफ प्रेफरेंस, ये नया आज बताना था आप लोगों को, और इसी के लिए मैं बचा के रखा था इसको. बताओ क्या, केस ऑफ प्रेफरेंस. ठीक है, तो सभी लोग अभी इस बात को आप ध्यान से सुनेंगे.
हाँ ठीक है, रुक जाओ, अभी आंसर समझ जाओ, पहले कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं नजराना, हाँ इशिका रुचि, लेट्स फर्स्ट अंडरस्टैंड दी आंसर्स। ठीक है, क्वेश्चन, केस ऑफ प्रेफरेंस क्या होता है? केस ऑफ प्रेफरेंस होता है आइदर एक्स और वाई। ठीक है, आइदर एक्स और वाई। तो अगर मैं बोलता हूं द बॉय वियर्स आइदर अ व्हाइट शर्ट और अ ब्लैक शर्ट। ठीक है, द बॉय वियर्स आइदर अ व्हाइट शर्ट और अ ब्लैक शर्ट। अब तो ऐसे में व्हाइट शर्ट जब पहनेगा, यहां पे एक व्हाइट शर्ट है और यहां पे ब्लैक शर्ट है, व्हाइट शर्ट पहनेगा तो ब्लैक नहीं पहनेगा बच्चा, और व्हाइट जब नहीं पहनेगा तो ब्लैक पहनेगा बेटा। मतलब इसका मतलब यह है कि व्हाइट और ब्लैक में कोई एक पहनेगा, जब पहला वाला ट्रू होगा तो दूसरा वाला फॉल्स होगा, और जब पहला वाला फॉल्स होगा तो दूसरा वाला ट्रू होगा। एक और केस हो सकता है यहां पे, ठीक है, एक और केस हो सकता है। सोचो कि एक शर्ट है, ठीक है, जो ये ब्लैक है और ये व्हाइट है। अब कोई बोलता है द बॉय वेयर्स आइदर अ ब्लैक शर्ट और अ व्हाइट शर्ट। अब ऐसे में हमारे पास दो कंक्लूजन आएंगे, ध्यान से सुनना, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बेटा यहां। अगर ब्लैक पहनता है, ब्लैक अगर पहनता है, यहां पे ब्लैक हो जाएगा जी, यहां पे ब्लैक, एक मिनट रुको, यहां पे ब्लैक हो जाएगा जी, यहां पे व्हाइट हो जाएगा, कंडीशन वन। कंडीशन वन, अगर वो ब्लैक पहनता है, यस, तो ब्लैक यहां पे भी हो सकता है और यहां पे भी हो सकता है। तो व्हाइट के बारे में हम क्या बोल सकते हैं कि व्हाइट यस भी हो सकता है और नो भी हो सकता है। अगर ब्लैक यस होता है इस डायग्राम में तो ब्लैक यहां पे भी यस हो सकता है, ब्लैक बेटा यहां पे भी यस हो सकता है। अगर ब्लैक यहां पे हुआ तो व्हाइट नो होगा, अगर यहां पे हुआ तो ब्लैक के साथ व्हाइट भी यस, व्हाइट भी यस होगा। तो अगर ब्लैक यहां पे यस होता है पहले वाले कंडीशन में तो व्हाइट यस भी हो सकता है और नो भी हो सकता है। केस नंबर टू, अगर ब्लैक नो है, ठीक है, पहला वाला केस तो यस का था, दूसरा केस नो है। अगर ब्लैक नो है, अगर ब्लैक नो नहीं, अगर ब्लैक नो होगा तो सिर्फ व्हाइट ही बचेगा, सिर्फ व्हाइट ही बचेगा। अगर ब्लैक नो होगा तो पूरा पूरा ब्लैक मिटेगा, तो यहां से पूरा ब्लैक जब मिटेगा तो सिर्फ व्हाइट ही बचेगा, तो मजबूरी में आदमी सिर्फ व्हाइट ही पहनेगा। ओहो, चल ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, यस हो जाएगा। एक मिनट रुको आप लोग, ठीक है, हम लोग बात कर रहे हैं, ये यस हो सकता है या नो हो सकता है, और ये यस होगा, गारंटीड है। लेकिन सर ब्लैक पहन लेगा तो व्हाइट कैसे पहनेगा, वो इवेंट अकर हो चुका है ना। अरे बेटा ब्लैक पहनेगा और व्हाइट पहनेगा और दोनों अगर कोइंसाइड कर रहे हैं तो यहां पे तो ब्लैक और व्हाइट दोनों हो सकता है। कोई ऐसी शर्ट हो जिसमें ब्लैक और व्हाइट दोनों के पैचेस हो, तो ब्लैक भी पहन लिया उसने, व्हाइट भी पहन लिया। अगर ब्लैक के ऊपर व्हाइट का पैच है और दोनों बराबर बराबर हैं, 50% ब्लैक पैचेस हैं, 50% व्हाइट पैचेस हैं, तो तुम क्या बोलोगी, ब्लैक है कि व्हाइट है? यू कांट से एनीथिंग, राइट? वो तो ब्लैक और व्हाइट दोनों पहन रहा ना यार, राइट? तो अच्छा, किसी और के नजरिए से देखोगे तो वो कहेगा यार सिर्फ ब्लैक पहना है ना, द मैन इज वेयरिंग आइदर ब्लैक और, यानी कि आइदर एक्स और वाई में एक्स और वाई दोनों एक साथ होना पॉसिबल है बेटा, ठीक है, प्लीज अंडरस्टैंड दैट। अच्छा तीसरा केस देखो, तीसरा केस, अगर वो व्हाइट पहनता है, अगर वो व्हाइट पहनता है, अगर व्हाइट में हम लोग, अगर व्हाइट में हम लोग, या तो ये तो बहुत परेशान करता है, हाँ ठीक है, अगर कोई व्हाइट पहनता है, यस, अगर वो व्हाइट पहनता है तो व्हाइट यहां पे भी पहन सकता है, यहां पे भी, तो ब्लैक जो है यस भी हो सकता है और नो भी हो सकता है। अच्छा व्हाइट अगर नो है,
व्हाइट अगर नो है तो गारंटीड है वो क्या पहनेगा बेटा, सिर्फ और सिर्फ ब्लैक ही पहनेगा। यानी कि केस समझो क्या है। पहला केस, अगर ब्लैक यस होगा तो व्हाइट यस भी हो सकता है नो भी हो सकता है। ब्लैक नो होगा तो गारंटी है कि व्हाइट यस होगा। दैट मींस ये वाला कंक्लूजन जो है वो क्या है बेटा, डेफिनेट है। डेफिनेट है ये वाला कंक्लूजन क्या है बेटा, डेफिनेट है। अब इसके कंक्लूजन क्या निकलते हैं। पहला, द बॉय इज वेयरिंग ब्लैक, ही इज नॉट वेयरिंग व्हाइट। पहला कंक्लूजन ये निकलेगा। दूसरा कंक्लूजन, द बॉय इज नॉट वेयरिंग व्हाइट। कंक्लूजन क्या निकालेंगे, ही इज वेयरिंग ब्लैक। दूसरा कंक्लूजन क्या निकालेंगे, द बॉय इज नॉट वेयरिंग ब्लैक, ही इज नॉट वेयरिंग व्हाइट। और चौथा, द बॉय इज वेयरिंग बोथ ब्लैक एंड व्हाइट। आइदर के केसेस चार। सबसे अच्छा कंक्लूजन कौन सा होगा बेटा, द बॉय इज वेयरिंग ब्लैक, ही इज नॉट वेयरिंग व्हाइट, ट्रू हो सकता है। द बॉय इज नॉट वेयरिंग व्हाइट, ही इज वेयरिंग ब्लैक, मेरे ख्याल से सेकेंड वाला सबसे स्ट्रांग होगा। याद रखेंगे, पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव हमेशा स्ट्रांगर कंक्लूजन होता है। सेकेंड होता है पहला कंक्लूजन, पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव, सबसे स्ट्रांगेस्ट लिख लो यहां पे, ये कॉपी में लिख लो आप लोग। पहले आइदर एक्स और वाई के केस में पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव हमेशा स्ट्रांग होता है। दूसरा स्ट्रांग होता है पहले पॉजिटिव बाद में नेगेटिव, उसके बाद तीसरे पे स्ट्रांग होता है दोनों पॉजिटिव भी करेक्ट हो सकता है आइदर के केस में, लेकिन एक चीज करेक्ट नहीं हो सकती, क्या, दोनों नेगेटिव हो जाएं। दोनों नेगेटिव कभी भी करेक्ट नहीं होता है, दोनों नेगेटिव को अपन लोग नहीं लेंगे। दैट मींस वी कैन हैव फोर टाइप्स ऑफ कंक्लूजंस, नेगेटिव पॉजिटिव, पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव पॉजिटिव, दीज थ्री आर करेक्ट। इन दीज थ्री द स्ट्रांगेस्ट इज नेगेटिव एंड देन पॉजिटिव। लेट्स गो टू इट, द बॉय इज वेयरिंग ब्लैक, ही इज नॉट वेयरिंग व्हाइट, करेक्ट है। द बॉय इज नॉट वेयरिंग व्हाइट, पहले नेगेटिव आया, ही इज वेयरिंग ब्लैक, पॉजिटिव आया, यानी कि ये सबसे स्ट्रांग है बेटा, ये फर्स्ट पे स्ट्रांग है, ये वाला सेकंड पे स्ट्रांग है। द बॉय इज नॉट वेयरिंग ब्लैक, ही इज नॉट वेयरिंग व्हाइट, ये ट्रू नहीं हो सकता क्योंकि दोनों नेगेटिव ट्रू नहीं हो सकता। द बॉय इज वेयरिंग बोथ ब्लैक एंड व्हाइट, ये वाला करेक्ट है, दोनों हो सकता है, लेकिन ये तीसरे नंबर पे स्ट्रांग कंक्लूजन होगा। दैट मीन्स सबसे स्ट्रांग कौन सा होगा बेटा, माइनस एक्स वाई। अगर एक्स और वाई दो एलिमेंट्स हैं, आइदर एक्स लिख लो यहां पे, तुम लोग को कोई गलती नहीं चाहिए मेरे को, आइदर एक्स और वाई का अगर कंडीशन आता है, स्ट्रांगेस्ट कंक्लूजन बताओ क्या, माइनस एक्स वाई। दूसरा कंक्लूजन बताओ, एक्स माइनस वाई। तीसरा बताओ, प्लस एक्स प्लस वाई। चौथा कंक्लूजन बताओ जो पॉसिबल नहीं है, माइनस एक्स माइनस वाई, दिस इज नॉट पॉसिबल। तुम लोगों ने लॉजिक गेट्स पढ़ा होगा बचपन में, लॉजिक गेट्स, जितने इंजीनियर है वो मेरी बात से रिलेट कर पाओगे, ठीक है। एक्स और वाई में तुम लोग को ट्रुथ टेबल जब तुम लोग बनाते थे इंजीनियरिंग में, तो क्या बताते थे कि एक्स और वाई में ट्रू प्लस ट्रू विल, अगर ये एक्स और वाई है और x ट्रू है y भी ट्रू है, तो रिजल्ट जो होगा वो बताओ क्या आएगा, ट्रू आएगा बेटा। x अगर ट्रू हुआ, y अगर फॉल्स हुआ, तो भी रिजल्ट ट्रू आएगा बेटा। x अगर फॉल्स हुआ, y अगर ट्रू हुआ, तो भी रिजल्ट ट्रू आएगा बेटा।
लेकिन अगर x भी फॉल्स हो गया, y भी फॉल्स हो गया, तो रिजल्ट भी फॉल्स आएगा। ये ट्रुथ टेबल आपने इंजीनियरिंग में पढ़ा होगा बेटा, ठीक है? तो देख रहे हो ना, यहाँ पे दोनों अगर पॉजिटिव है तो रिजल्ट पॉजिटिव है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है तब भी रिजल्ट पॉजिटिव है, एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है तब भी रिजल्ट पॉजिटिव है, दोनों पॉजिटिव है दोनों नेगेटिव है तभी, दोनों जब नेगेटिव होता है तभी आंसर नेगेटिव आता है। ऐसे ही यहां पे है बेटा, स्ट्रांगेस्ट कौन सा बेटा, पहले फॉल्स फिर ट्रू, तो ये स्ट्रांगेस्ट हो जाएगा, पहले ट्रू बाद में फॉल्स तो भी करेक्ट है, मान लिया जाएगा कि चलो ठीक है, इसके ना रहने पे ये वाला कंक्लूजन हो जाएगा, इसके भी ना रहने पे ये वाला कंक्लूजन हो जाएगा, लेकिन कभी भी हम लोग दोनों नेगेटिव का आंसर नहीं मार्क करेंगे। बोलो इतना कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया सभी लोगों को, जल्दी से मेरे को लिख के बताओ सभी लोग, सभी लोगों को लिख के आया कि नहीं आया समझ में, सभी लोगों को समझ में आना चाहिए ये, लिख के बताओ मेरे को, डिड यू ऑल अंडरस्टैंड दिस केस। कभी कभी जैट में एक क्वेश्चन आया था जिसमें एक कंक्लूजन दिया गया, एक क्वेश्चन दिया गया उसके चारों कंक्लूजन थे और बोला कि अरेंज देम इन ऑर्डर ऑफ देयर स्ट्रेंथ, तो ये अगर नहीं मालूम होगा ना कि पहले से चौथे तक का स्ट्रेंथ क्या है तो आंसर नहीं निकलेगा, ठीक है? क्योंकि आपको तीन तो बिल्कुल ही सही नजर आएंगे या दो सही आएंगे, तीसरा वाला भी आइदर एक्स और यहां पर भी, यहां पर कॉज इफेक्ट कुछ नहीं होता इसमें, इसमें दो एलिमेंट्स होते हैं एक्स और वाई, सिर्फ इसमें कॉज इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है? हाँ ठीक, समझ में आया, अच्छी बात है, सभी लोगों को समझ में आना चाहिए, ठीक है? अब चलो देखो क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा, हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है? क्वेश्चन क्या बोलता है, द बुक एक्स इज आइदर ए डिक्शनरी और अ थियोसॉरस, तो आइदर आइदर डिक्शनरी और थियोसॉरस अगर है तो हमारे पास स्ट्रॉन्गेस्ट कंक्लूजन क्या होगा बेटा, पहला कंक्लूजन क्या होगा, इट इज नॉट अ डिक्शनरी इट इज अ थियोसॉरस, पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव, दूसरा क्या होगा, इट इज अ डिक्शनरी इट इज नॉट अ थियोसॉरस, दूसरा कंक्लूजन होगा, तीसरा क्या होगा, इट इज बोथ अ डिक्शनरी एंड अ थियोसॉरस, और चौथा जो पॉसिबल नहीं हो सकता, इट इज नॉट अ डिक्शनरी इट इज नॉट अ थियोसॉरस, ठीक है? ये हमारा जो है, ये हमारा जो है लाइन ऑफ थॉट हो सकता है। तो हमारा पहला प्रेफरेंस क्या होगा, पहले नेगेटिव होना चाहिए बाद में पॉजिटिव होना चाहिए, देख लेते हैं, पहले नेगेटिव, नेगेटिव वाला कौन सा स्टेटमेंट है, एक्स इज नॉट अ डिक्शनरी, एक्स इज नॉट अ डिक्शनरी और इसके साथ एक्स एक्स इज अ थियोसॉरस, एक्स इज अ थियोसॉरस, यानी कि बी और सी, बी और सी का जो कॉम्बिनेशन है वो बेस्ट है, एक्स इज नॉट अ डिक्शनरी एक्स इज अ थियोसॉरस, डिक्शनरी थियोसॉरस, पहले नेगेटिव है बेटा, पहले नेगेटिव है बेटा बाद में पॉजिटिव है बेटा, ये बेस्ट आंसर होता है, जैसा कि मैंने बताया पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव बेस्ट आंसर होता है, तो इट इज नॉट अ डिक्शनरी इट इज अ थियोसॉरस, एक्स इज नॉट अ डिक्शनरी इट इज अ थियोसॉरस, बी सी हमारा बेस्ट आंसर कौन सा होगा बेटा, बी सी हो जाएगा। बोलो बात समझ में आया, सबको समझ में आना चाहिए, बी सी हमारा बेस्ट आंसर आएगा, चलो गुड वेरी नाइस। सी डी क्या बोलता है, एक्स इज अ थियोसॉरस, एक्स इज अ थियोसॉरस, डी क्या बोलता है, एक्स इज नॉट अ थियोसॉरस, एग्जैक्टली सी डी जो होगा हमारा सेकेंड बेस्ट आंसर होगा, अगर बी सी नहीं होता तो हम सी डी को मार्क कर सकते, ठीक है? ओके चलो गुड वेरी नाइस वेरी नाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने से करिए, ये क्वेश्चन सभी लोग बिल्कुल सही तरीके से करिए इसको, हाँ भाई यू कैन डू दैट, यू कैन डू दैट, नॉट अ प्रॉब्लम, ठीक है? मैं जो भी आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ ना, जैसे कि एक्स एंड वाई आपको पढ़ाऊंगा केस, तो एक्स एंड वाई क्या है, एंड गेट है यार, ठीक है? एंड गेट है, ठीक है? एक्स और वाई पढ़ाऊंगा तो क्या है, और गेट है बेसिकली, ठीक है? इफ का केस क्या है, जॉर का गेट है, सॉरी नैंड का गेट है, तो बेसिकली नैंड जॉर यही सब पढ़ाता हूँ, लॉजिकल गेट से ही जो तुमको पढ़ा रहा हूँ, ये कंप्यूटर्स पढ़ा रहा हूँ, ट्रुथ टेबल बनाना सिखा रहा हूँ, अंतर सिर्फ इतना है कि वेन डायग्राम के तरीके से समझा रहा हूँ ताकि पूरी दुनिया में सभी को समझ में आए, सिर्फ इंजीनियर्स को समझ में ना आए ये, ठीक है? चलो क्वेश्चन देखो, मिस्टर एक्स इज आइदर अ चीट और अ स्काउंड्रल, ठीक है?
मिस्टर एक्स इज आइदर अ चीट और अ स्काउंडरल, अगर मैंने बोला तो मेरा पहला ऑप्शन ये होना चाहिए, नॉट अ चीट ही इज स्काउंडरल, एक्स इज नॉट अ चीट राइट इज अ स्काउंडरल, यानी कि सी डी का मेरा जो कॉम्बिनेशन होगा वो बेस्ट कॉम्बिनेशन होगा पहला। दूसरा, अगर बेस्ट वाला मेरे को सी डी अवेलेबल नहीं है कहीं पे, ठीक है, सी डी अवेलेबल नहीं है, तो मैं फिर ढूंढूंगा कि स्काउंडरल नॉट अ चीट, नॉट अ स्काउंडरल चीट, नॉट अ स्काउंडरल बी ही इज अ चीट, यानी कि बी ए, बी ए का ऑप्शन है कहीं, ये भी नहीं है, यानी कि नेक्स्ट आंसर मेरा होना चाहिए था बी ए, जो कि अवेलेबल नहीं है। थर्ड ऑप्शन पे आते हैं, थर्ड ऑप्शन होना चाहिए कि दोनों में से ए भी क्या बोलता है, देखते हैं, एक्स इज अ चीट, बी क्या बोलता है, एक्स इज नॉट अ स्काउंडरल, पहले पॉजिटिव है बाद में नेगेटिव है, तो ए बी भी हो सकता है, ए बी भी हो सकता है, लेकिन देख लेते हैं। चौथा, ए डी, ए क्या बोलता है, एक्स इज अ चीट, डी क्या बोलता है, एक्स इज अ स्काउंडरल, दोनों पॉजिटिव, ये भी हो सकता है लेकिन काफी वीक ऑप्शन है, तो हमारे पास ए बी चूंकि एक पॉजिटिव और नेगेटिव का कॉम्बिनेशन, तो अभी भी बेस्ट कॉम्बिनेशन है। डी ए, डी क्या बोलता है, एक्स इज अ स्काउंडरल, ए एक्स इज अ चीट, फिर से वो भी सेम ही चीज है, अगर ए डी बोले या डी ए बोले सेम ही चीज है। बी सी, बी क्या बोलता है, एक्स इज नॉट अ स्काउंडरल, सी क्या बोलता है, एक्स इज नॉट अ चीट, दोनों नेगेटिव तो पॉसिबल ही नहीं है, यानी कि हमारे पास या तो बी ए सॉरी ए बी होगा, है ना, और ए बी और ए डी में से दो ऑप्शन है, लेकिन हमारे पास ए बी वाला बेस्ट आंसर है, इसलिए हम ए बी को आंसर मार्क करेंगे। आंसर क्या होगा बेटा, फर्स्ट होगा। सबका आया है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सबका आया है आंसर, अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर 20, जल्दी करिए। चलो, एवरी ह्यूमन बींग इज आइदर श्रूड और नाइफ गिवेन एक्स इज ए ह्यूमन बींग, ठीक है, तो अगर एक्स एक्स ह्यूमन बींग या तो श्रूड होगा या नाइव होगा, हमारा पहला ऑप्शन होना चाहिए कि वो श्रूड नहीं है नाइव है, दूसरा होना चाहिए कि वो श्रूड है वो नाइव नहीं है, पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव, फिर पॉजिटिव नेगेटिव, तीसरा ऑप्शन है कि दोनों पॉजिटिव हो जाए, बाकी कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। ए बी क्या बोलता है, एक्स इज ए श्रूड, बी क्या बोलता है, एक्स इज नाइव, ए एक्स इज श्रूड, एक्स इज नाइव, दोनों एक साथ तो नहीं हो सकते हैं, ठीक है, हो सकते हैं लेकिन वो तीसरा ऑप्शन होगा मेरे पास, ठीक है। सी डी, सी क्या है, एक्स इज नॉट श्रूड, डी क्या बोलता है, एक्स इज नॉट नाइव, ये पॉसिबल ही नहीं है ऑप्शन, ठीक है। ए सी क्या बोलता है, ए एक्स इज श्रूड, सी एक्स इज नॉट श्रूड, दोनों का कॉम्बिनेशन एक साथ पॉसिबल नहीं है, एक ही एलिमेंट नहीं होना चाहिए, अलग अलग एलिमेंट होना चाहिए, ठीक है। बी सी देखते हैं, बी बी एक्स इज नाइव, सी एक्स इज नॉट श्रूड, बी बोलता है एक्स इज नाइव, सी बोलता है एक्स इज नॉट श्रूड, यानी कि फोर्थ वाला ऑप्शन। अच्छा, अब एक बात समझो मेरे को, ए बी क्या बोलता है, ए एक्स इज श्रूड, बी क्या बोलता है, एक्स इज नॉट नाइव, और बी सी क्या बोलता है, एक्स इज नाइव, सी बोलता है एक्स इज नॉट श्रूड, ठीक है, यानी कि ए बी भी हो सकता है, बी सी भी हो सकता है, लेकिन ऑर्डर देखो क्या है, नॉट श्रूड नाइव, नॉट श्रूड नाइव कहां पे आया है, ए क्या बोलता है, एक्स इज श्रूड, बी क्या बोलता है, एक्सिस श्रूड, और बी बोलता है एक्सिस नाइव, ये यार ये वाला मेरे को कॉम्बिनेशन दोनों पॉजिटिव वाला उतना स्ट्रांग नहीं लगता है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव वाला ज्यादा स्ट्रांग लगता है, तो मैं आंसर कौन सा मार्क करूंगा, फोर्थ वाला, बेस्ट आंसर कौन सा होगा, फोर्थ वाला, ठीक है। ए जिसने फर्स्ट मार्क किया है, ए बी, ध्यान से देखो, एक्स इज श्रूड, एक्स इज नाइव, दोनों पॉजिटिव, ये तीसरे नंबर पे आता है ना स्ट्रेंथ में, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव है, कौन सा, बी सी, बी क्या बोलता है बेटा, एक्स इज नेव, सी क्या बोलता है, एक्स इज नॉट श्रूड, यानी कि एक नेगेटिव एक पॉजिटिव हमेशा दोनों पॉजिटिव से ऊपर आएगा, यानी कि करेक्ट आंसर मेरा बी सी हो जाएगा, आंसर नंबर फोर्थ हो जाएगा। अगर ये भी नहीं होता तो फिर इसको आंसर मार्क कर सकते थे, लेकिन हमारे पास एक ऑप्शन अवेलेबल है। श्रूड मतलब कनिंग होता है, नाइव मतलब भोला होता है, ठीक है।
श्रूड मतलब कनिंग होता है और नाइफ का मतलब भोला होता है. आयुष जैन, इज द आंसर वेरी क्लियर लेडीज एंड जेंटलमैन? व्हाई आई एम नॉट पिकिंग फर्स्ट एज द राइट आंसर, यू शुड हैव एन आइडिया अबाउट इट. ओके, यू शुड अंडरस्टैंड व्हाई आई एम नॉट पिकिंग. हैड फोर्थ बीन एब्सेंट इनटू दिस क्वेश्चन, आई वुड हैव डेफिनेटली मार्क्ड आंसर एज ए बी, बट आई नो दैट बिफोर गोइंग फॉर बोथ पॉजिटिव, वन नेगेटिव एंड वन पॉजिटिव, दिस कॉम्बिनेशन रियली वर्क्स वेरी वेल एंड इट इज अ स्ट्रॉन्गर कॉम्बिनेशन, हेंस आई विल गो विद बी सी एंड नॉट ए बी. ओके, is that clear with everybody, ladies and gentlemen? Do let me know. मेरे को लिख के बताओ सभी लोग समझ में आया कि नहीं आया, मैंने फर्स्ट को आंसर क्यों नहीं पिक किया और फोर्थ को आंसर क्यों पिक किया. क्लियर है? चलिए, गुड, ओके, ग्रेट. नेक्स्ट क्वेश्चन 21. आइदर ही इज अ ड्रंकार्ड और ही इज अ फूल. फटाक से आंसर बताओ 30 सेकंड में. मैं इसमें समझाऊंगा नहीं जी, आंसर डायरेक्ट बताऊंगा. देखो यार, ये क्वेश्चन देखो, आइदर इज अ ड्रंकर्ड और ही इज अ फूल. या तो ड्रंकर्ड है या फिर फूल है, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव का कॉम्बिनेशन बना लेते हैं. ए बी, ही इज नॉट अ फूल. बी क्या बोलता है? ही इज अ ड्रंकर्ड. ए बी का कॉम्बिनेशन ठीक दिख रहा है मेरे को. बी डी, बी क्या बोलता है? ही इज अ ड्रंकर्ड. डी क्या बोलता है? ही इज अ फूल. दोनों पॉजिटिव है, आंसर नहीं हो सकता. मतलब हो सकता है लेकिन वीक ऑप्शन है. हमारे पास ए बी अभी भी स्ट्रांगेस्ट आंसर है. ए सी, ही इज नॉट अ फूल, ही इज नॉट ड्रंकार्ड. दोनों नेगेटिव नहीं हो सकता, हटा दो इसको. बी सी, ही इज अ ड्रंकार्ड. सी, ही इज नॉट अ ड्रंकार्ड. दोनों एक ही चीज पे हम लोग नेगेटिव नहीं खेल सकते. गलत हो गया. आंसर क्या होगा? फर्स्ट. वेरी इजी क्वेश्चन लेडीज एंड जेंटलमैन, वेरी इजी क्वेश्चन. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. 30 seconds. देखो यार, इट इज आइदर टी और कॉफी. इट इज आइदर टी और कॉफी. ठीक है, चलो क्वेश्चन देखते हैं. या तो टी होगा या कॉफी होगा. डी क्या बोलता है? इट इज नॉट कॉफी. ए क्या बोलता है? इट इज टी. यानी कि डी ए का कॉम्बिनेशन काफी अच्छा दिख रहा है मेरे को. यानी कि फर्स्ट वाले के आंसर होने का चांस काफी स्ट्रांग है. बाकियों का आंसर क्यों वीक है देखते हैं. ए बी, ए क्या बोलता है? इट इज टी. बी क्या बोलता है? इट इज कॉफी. दोनों है, यानी कि सेकंड प्रेफरेंस होगा. पहला अभी मेरा प्रेफरेंस ये वाला होगा. सी डी, इट इज नॉट टी. डी क्या बोलता है? इट इज नॉट कॉफी. ये कहीं नहीं होगा, दोनों नेगेटिव है. ए सी, ए क्या बोलता है? इट इज टी. सी क्या बोलता है? इट इज नॉट कॉफी. सॉरी, सी क्या बोलता है? इट इज कॉफी. इट इज टी, इट इज कॉफी. ये दोनों पॉजिटिव है. सॉरी सॉरी, इट इज टी, इट इज नॉट टी. एक ही चीज पे दोनों नेगेटिव नहीं हो सकता, तो ये हटा दो. हमारे पास पहला स्ट्रेंथ, दूसरा स्ट्रेंथ. पहला स्ट्रेंथ को आंसर मार्क करेंगे बेटा डी ए. अगर डी ए नहीं होता तो ए भी आंसर हो जाता. वेरी सिंपल क्वेश्चन. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देता हूं आप लोगों को. नेक्स्ट क्वेश्चन देता हूं, आपका काउंटडाउन स्टार्ट होता है अब. गुड, चलो देखो. आइदर राम इज अ हीरो और अ विलन. आइदर रामू इज अ हीरो और अ विलन. ए क्या बोलता है? रामू इज अ हीरो. बी क्या बोलता है? रामू इज नॉट अ विलन. यानी कि नेगेटिव और पॉजिटिव और नेगेटिव.
पॉजिटिव और नेगेटिव हमेशा सेकंड प्रेफरेंस होता है। पहला प्रेफरेंस क्या होता है? नेगेटिव पॉजिटिव का। चलो देखते हैं बी सी। बी क्या बोलता है बेटा? रामू इज नॉट अ विलन, ठीक बात है। सी क्या बोलता है? रामू इज नॉट अ हीरो। दोनों नेगेटिव है, ये तो आंसर हो ही नहीं सकता मेरा। ए डी, ए क्या बोलता है? रामू इज द हीरो। डी क्या बोलता है बेटा? रामू इज द विलन। दोनों पॉजिटिव है, ये तीसरे नंबर का मेरा स्ट्रांग स्टेटमेंट है। पहला स्ट्रांग स्टेटमेंट मेरे को चाहिए, पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव। डी बी, डी क्या बोलता है? रामू इज द विलन। बी क्या बोलता है बेटा? रामू इज नॉट द विलन। ये भी पॉसिबल नहीं है, यानी कि मेरे को बस टू और थ्री वाला स्ट्रेंथ मिला है। याद है ना, पहला स्ट्रेंथ क्या होता है? पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव। दूसरा क्या होता है? पहले पॉजिटिव बाद में नेगेटिव। तीसरा क्या होता है बेटा? दोनों पॉजिटिव, ठीक है। तो हमको दोनों पॉजिटिव मिला हुआ है यहाँ पे बेटा, और सेकंड में नेगेटिव और पॉजिटिव और नेगेटिव मिला है, मेरे को नेगेटिव पॉजिटिव नहीं मिला हुआ है। तो ऑप्शन में नेगेटिव और पॉजिटिव का ऑप्शन नहीं है, तो पहला वाला स्ट्रेंथ पॉसिबल नहीं है। तो हम लोग सेकंड वाले कंक्लूजन के साथ जाएंगे, पहले पॉजिटिव बाद में नेगेटिव। ये कौन सा है बेटा? फर्स्ट वाला है। तो आंसर फर्स्ट वाले को मार के आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। ईजी, वेरी ईजी, ठीक है। चलो, जो लोग बीच में आए हैं अभी क्लास करने के लिए, उन लोग पूरे लेक्चर को बैक करके देख लें, ठीक है। बीच से समझ में नहीं आएगा आप लोगों को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए, चलो देखो, आइदर इट इज अ गुड नॉवेल और इट इज अ पल्प फिक्शन। तो आइदर इट इज अ गुड नॉवेल और अ पल्प फिक्शन की बात जब हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, आइदर इट इज अ गुड नॉवेल और अ पल्प फिक्शन की बात कर रहे हैं, तो ये वाला बताओ क्या हो जाएगा? मतलब पहले नेगेटिव बाद में पॉजिटिव को हम लोग देखते हैं, ठीक है। सी डी क्या बोलता है? इट इज अ पल्प फिक्शन, पॉजिटिव। डी क्या बोलता है? इट इज नॉट अ गुड नॉवेल। तो पल्प फिक्शन है, पहले पॉजिटिव आया है बाद में नेगेटिव आया है, किसमें? सी डी में, यानी कि हमारा ये सेकेंड ऑप्शन रहेगा बेटा, ठीक है। फिर बी डी में देखो क्या आया है, बी डी में क्या आया है बेटा? बी, इट इज नॉट अ पल्प फिक्शन, ठीक है। डी, इट इज नॉट अ गुड नॉवेल। दोनों नेगेटिव आ गया है, तो दोनों नेगेटिव नेगेटिव आ गया है, तो हमारा तो ये आंसर हो ही नहीं सकता, ठीक है। फिर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन की ओर, ए सी। ए क्या बोलता है? इट इज अ गुड नॉवेल, इट इज अ पल्प फिक्शन, यानी कि दोनों पॉजिटिव है। दोनों पॉजिटिव है तो हमारा तीसरा वाला स्ट्रेंथ है ये, ठीक है, हम लोग इसको कंसिडर नहीं करेंगे। बी सी क्या बोलता है? इट इज नॉट अ पल्प फिक्शन, पहले नेगेटिव आ गया। सी क्या बोलता है? इट इज अ पल्प फिक्शन। एक ही चीज में दोनों नेगेटिव पॉजिटिव, तो ये कंसिडर नहीं करेंगे हम लोग, यानी कि हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा? सेकेंड वाला बोले तो बेटा सी, सॉरी सेकेंड वाला बोले तो सी डी बेटा, ऑप्शन नंबर वन। ऑप्शन नंबर वन इज द राइट आंसर। सबको समझ में आ गया होगा? सबको समझ में आया कि नहीं आया बताओ मेरे को, मैंने क्यों ये वाला मार्क किया? समझ में आया आप लोगों को ऑप्शन नंबर वन सी डी आंसर क्यों है? जल्दी बताओ मेरे को, लिख के बताओ। अरे भाई लिख के बताओ सभी लोग, समझ में आया कि नहीं आया? मुनमुन गुप्ता फोर्थ, अरे कैसे हो सकता है फोर्थ बेटा? ऑप्शन पढ़ो, एक पल्प फिक्शन ये बोल रहा है, यहां पर भी पल्प फिक्शन बोल रहा है, दोनों एक साथ थोड़ा ट्रू हो जाएगा बेटा। जल्दी बताओ मेरे को, समझ में आया कि नहीं आया आप लोगों को ये? क्लियर है? चलिए, छोटी छोटी मिस्टेक्स आप लोग करते हो बहुत ज्यादा, सिली मिस्टेक्स मत क्या करो आप लोग, ठीक है बेटा, सिली मिस्टेक नहीं करते। ये चलो करो, ऑल कार्स आर मेड ऑफ स्टील, 30 सेकेंड फास्ट। ठीक है, ऑल कार्स आर मेड ऑफ स्टील, ऑल कार्स आर मेड ऑफ स्टील, इसका मतलब ये हुआ
कि सारी की सारी गाड़ियां किससे बनी हुई हैं? स्टील से बनी हुई हैं। ऑल कार्स आर मेड ऑफ स्टील। एक्सक्यूज मी, ऑल कार्स आर मेड ऑफ स्टील, मेड ऑफ स्टील, ठीक है। यानी कि ऑल एक्स आर वाई, ऑल एक्स आर वाई का स्टेटमेंट कैसा बनेगा? एक्स अंदर बनेगा, वाई बाहर बनेगा। यहां पे कॉज इफेक्ट की बात ही नहीं है जी, सिंपल डिडक्शन टाइप क्वेश्चन है ये, सबको समझ में आ जाना चाहिए था ये क्या बोला जा रहा है यहां पे। चलो देखते हैं, ए सी क्या बोलता है बेटा? ए इट इज अ कार, ठीक है। सी क्या बोलता है? इट इज नॉट अ कार, इट इज अ कार, इट इज नॉट अ कार का कॉम्बिनेशन ही नहीं आएगा कुछ यहां पे। सी ए, सी क्या बोलता है? सी क्या बोलता है? इट इज नॉट अ कार, कार नहीं है। अगर अंदर कार नहीं है तो बाहर का के बारे में कुछ बोल ही नहीं सकते हम लोग, ये वाला तो आंसर नहीं हो सकता। हम केवल दो ही तरीके से कंक्लूजन निकाल सकते हैं, अंदर वाला ट्रू हो तो बाहर वाला ट्रू होगा, और बाहर वाला फॉल्स होगा तो अंदर वाला भी फॉल्स होगा। सी वाला क्या बोल रहा है? कि इट इज नॉट अ कार, कार नहीं है, तो बाहर स्टील के बारे में कुछ कह नहीं सकते, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, इसलिए सी वाला करेक्ट आंसर नहीं है बेटा। ए डी को देखते हैं, ए इट इज अ कार, ठीक है। डी क्या बोलता है? इट इज नॉट मेड अप ऑफ स्टील, अंदर पॉजिटिव बाहर नेगेटिव ऐसा कॉम्बिनेशन कुछ नहीं हो सकता, इस वेन डायग्राम में पॉसिबल नहीं है। अगर कोई चीज कार होगी तो पक्का स्टील होगी, वो बोल रहा है कार तो है लेकिन स्टील नहीं है, पॉसिबल नहीं है ना वेन डायग्राम में ये, यानी कि ए डी भी सही आंसर नहीं होगा। डी सी, डी क्या बोलता है? इट इज नॉट मेड अप ऑफ स्टील, स्टील से नहीं बना है तो पक्का कार भी नहीं होगा, बाहर वाला गलत तो अंदर वाला भी गलत। सी बोलता है इट इज नॉट अ कार, एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? फोर्थ का डी सी, फोर्थ वाला आंसर करेक्ट होगा डी सी, ठीक है भाई, ये बिल्कुल सही आंसर होगा फोर्थ का, फोर्थ ऑप्शन यानी कि डी सी इज द बेस्ट आंसर। सबको समझ में आया होगा क्या बोला गया यहाँ पे, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत हो तो आप लोग पूछ लीजिएगा, मैं दूसरे सवाल पे चलता हूँ जी। क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26, चलिए टाइमर यहाँ पे मैं ले आता हूँ, जीरो लगा देता हूँ यहाँ पे और 30 सेकेंड। सभी लोग आंसर दे लीजिए, देखो ऑल इंटेलिजेंट पीपल आर लैकलस्टर, ऑल इंटेलिजेंट पीपल आर लैकलस्टर। चलो देखते हैं, ए बी, ए क्या बोल रहा है? ए एक्स इज नॉट अ लैकलस्टर, एक्स लैकलस्टर नहीं है तो एक्स इंटेलिजेंट भी नहीं होगा। अब बी क्या बोलता है? इंटेलिजेंट भी नहीं होना चाहिए, बी क्या बोलता है? नॉट इंटेलिजेंट, एक्स इज नॉट लैकलस्टर, ऊपर वाला गलत, एक्स बोलता है इंटेलिजेंट भी नहीं है, ये भी सही है। यानी कि आंसर बताओ क्या है? ए बी वाला मेरे को पहले ही दिख चुका है कि आंसर करेक्ट है, ठीक है। अब बच्ची बोलती है कि सर अगर अंदर से बाहर वाला पॉजिटिव दिया हो तो आंसर कौन सा देखेंगे? ऐसा केस में कभी भी दोनों आंसर नहीं देगा बेटा, ठीक है। मुनमुन तुम्हारा आंसर था कि नेगेटिव पॉजिटिव दोनों दिया हो तो किसको आंसर चूज करेंगे, ऐसे केसेस में दोनों एक साथ नहीं देंगे क्योंकि दोनों बराबर स्ट्रेंथ रहता है, ठीक है। चलो बी ये देखते हैं बेटा, एक्स इज नॉट इंटेलिजेंट, एक्स इज नॉट इंटेलिजेंट, कोई आंसर नहीं निकला, अंदर वाले के गलत होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। डी सी, डी क्या बोलता है? एक्स इज लैकलस्टर, एक्स लैकलस्टर है तो इंटेलिजेंट हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकते, डी सी भी नहीं होगा। डी ए, एक्स इज लैकलस्टर, फिर से नहीं निकाल सकते, करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ए बी, ए बी इज एब्सोल्युटली राइट आंसर, ठीक है। जिनका टू आया है अब आंसर को फिर से चेक करिए, ठीक है, जिनका भी टू आया है वो आंसर को फिर से चेक करिए, आपका आंसर गलत है साहब, ठीक है। बी ए क्या बोलता है? बी क्या बोलता है? एक्स इज नॉट इंटेलिजेंट, एक्स इज नॉट इंटेलिजेंट, अंदर इंटेलिजेंट ना होने से बाहर कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, 27,
देखिए क्वेश्चन देखिए, ऑल ऑल ब्रीफ स्टेटमेंट्स आर विटी, सारे के सारे ब्रीफ स्टेटमेंट्स क्या हैं, विटी हैं। तो ब्रीफ स्टेटमेंट्स क्या है बच्चा, विटी है। मैंने यहां पे दो चीजें बना दी। अब बोलता है क्या, बी ए, बी क्या बोलता है, दिस इज विटी, दिस इज विटी, ठीक है। ए क्या बोलता है, दिस इज अ ब्रीफ स्टेटमेंट। अगर कोई चीज विटी होगी तो ब्रीफ स्टेटमेंट हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, यानी कि पहले वाले पे हम लोग कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर सकते। बी सी, बी क्या बोलता है, दिस इज विटी, दिस इज विटी। सी क्या बोलता है, दिस इज नॉट विटी। दोनों का कॉम्बिनेशन एक साथ नहीं हो सकता, गलत हो गया बेटा। सी डी देखते हैं, सी क्या बोलता है बेटा, दिस इज नॉट विटी, विटी नहीं होगा। तो डी बोलता है दिस इज नॉट अ ब्रीफ, विटी नहीं होगा तो ब्रीफ स्टेटमेंट भी नहीं होगा, यानी कि इसका ऑप्शन काफी स्ट्रांग है। फोर्थ का डी सी देखते हैं बेटा, डी सी, दिस इज नॉट अ ब्रीफ स्टेटमेंट, ब्रीफ स्टेटमेंट नहीं है तो विटी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, यानी कि करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा, सी डी हो जाएगा। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा, सी डी हो जाएगा। आई होप दिस इज मेकिंग सेंस विथ एवरीवन, ठीक है। आंसर कौन सा होगा बेटा, थर्ड होगा, फोर्थ नहीं होगा। जिनका भी फोर्थ आया है, शगुन गौरशा, आंसर को चेक करें बेटा, है ना। डी सी क्या बोलता है, दिस इज नॉट अ ब्रीफ स्टेटमेंट, ब्रीफ स्टेटमेंट नहीं है तो विटी हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है बेटा, तो हम लोग कैसे बता सकते हैं कि विटी होगा कि नहीं, कोई कंक्लूजन ही नहीं निकलेगा, इसलिए फोर्थ वाला नहीं होगा बेटा, थर्ड वाला होगा। ए बी और सी डी कैन बी द आंसर। ए बी तो है ही नहीं ऑप्शन में बेटा, है ना, ए बी तो है ही नहीं आंसर, तो सी डी आंसर कर लेंगे हम, ठीक है। चलो ओके फाइन गुड नाइस, आगे चलते हैं। चलिए 30 seconds, अगर ऑप्शन में ए बी होता तो क्या करते, ऑप्शन में ए बी होता तो ए बी मार्क करते बेटा। चलो 28th वाले पे हम लोग बात करते हैं। ऑल स्क्वायर्स आर फ्लैट इन शेप, सारे के सारे स्क्वायर्स क्या हैं बेटा, फ्लैट हैं, ठीक है। सारे के सारे स्क्वायर्स क्या होते हैं, फ्लैट होते हैं। अब जरा देखते हैं सी ए, सी क्या बोलता है, फिगर एक्स इज नॉट अ स्क्वायर, फिगर एक्स इज नॉट अ स्क्वायर, स्क्वायर नहीं है तो फ्लैट हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, इसके बारे में कोई गारंटी नहीं है यार, पहला वाला गलत हो गया हमारा। फिर डी बी, डी क्या बोलता है, फिगर एक्स इज फ्लैट इन शेप, फिगर एक्स इज फ्लैट इन शेप, तो स्क्वायर हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है यार, मैं इसके बारे में कुछ बोल नहीं सकता हूं। ए सी क्या बोलता है, ए फिगर एक्स इज नॉट फ्लैट इन शेप, फ्लैट शेप में नहीं है तो स्क्वायर भी नहीं होगा। सी क्या बोलता है, फिगर एक्स इज नॉट ए स्क्वायर, यानी कि एसी होने का ऑप्शन काफी स्ट्रांग है, ठीक है। बाहर वाला नेगेटिव है तो अंदर वाला भी नेगेटिव होगा, ठीक है। फोर्थ वाला देखते हैं, ए बी, एक्स इज नॉट इन फ्लैट इन शेप, बी बोलता है एक्स इज ए स्क्वायर, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है कि ऊपर वाला नेगेटिव हो अंदर वाला पॉजिटिव हो जाए, यानी कि बाहर वाला नेगेटिव अंदर वाला नेगेटिव, ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए सी कॉम्बिनेशन ऑप्शन नंबर 3 इज द राइट आंसर, ठीक बात है। चलिए लगभग सभी का सही आंसर आया है, कोई जीवन में दर्द नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, क्वेश्चन नंबर 29। चलिए दो क्वेश्चन और बचे हैं, 29 और 30। हाँ हाँ जी, चलिए देखिए, ऑल स्टूडेंट्स इन माई क्लास आर इंटेलिजेंट, ऑल स्टूडेंट्स इन माई क्लास आर इंटेलिजेंट, तो सारे के सारे स्टूडेंट्स मेरी क्लास में बताओ क्या है बेटा, सारे के सारे स्टूडेंट्स मेरी क्लास में क्या है बेटा, इंटेलिजेंट हैं। चलो देखते हैं, सारे के सारे स्टूडेंट्स मेरी क्लास में इंटेलिजेंट हैं। फिर डी भी क्या बोलता है, रोहित इज अ स्टूडेंट ऑफ माई क्लास, रोहित इज अ स्टूडेंट ऑफ माई क्लास। बी क्या बोलता है, रोहित इज इंटेलिजेंट, बेटा रोहित स्टूडेंट है मेरी क्लास का और वो इंटेलिजेंट है, ठीक है। तो ठीक है, हो सकता है फर्स्ट वाले का आंसर काफी करेक्ट होने का चांस है। बी डी देखते हैं, बी, रोहित इज इंटेलिजेंट, हम कुछ नहीं बोल सकते, इंटेलिजेंट है तो स्टूडेंट हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, यानी कि बी डी आंसर सही नहीं है।
सी ए, रोहित इज नॉट अ स्टूडेंट ऑफ माई क्लास, तो हम क्या करें? इंटेलिजेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, कोई अंदर लाई नहीं करता है, तो यहां पे दोनों में से कहीं पे भी लाई कर सकता है, तो मैं कंक्लूजन नहीं दे सकता। बी सी, बी क्या बोलता है? रोहित इज इंटेलिजेंट, रोहित इज इंटेलिजेंट। सी क्या बोलता है? रोहित इज नॉट अ स्टूडेंट। ये तो पॉसिबल ही नहीं है, तो आंसर बताओ कौन सा हो जाएगा बेटा? फर्स्ट वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऋषभ श्रीवास्तव तो चेक करो, आंसर सेकंड नहीं आना चाहिए। नितिन कुमार, आंसर सेकंड नहीं आना चाहिए बेटा, आंसर फर्स्ट आना चाहिए। आप लोग एक बार चेक कर लो, आपके जीवन में कोई दर्द है तो आप पूछ सकते हैं मुझसे। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 पे चलते हैं हम लोग, सॉरी क्वेश्चन नंबर 30 पे चलते हैं। टाइमिंग सेट करते हैं फटाफट, 0 और ये 1 2 3, चलिए स्टार्ट करते हैं। मुनबुन गप्ता कहती हैं क्यों सर? बेटा क्यों क्या, मैं देख लो, अंदर वाला ट्रू होगा तो बाहर वाला भी ट्रू होगा बेटा, तो ऐसा तो ऑप्शन फर्स्ट में ही था बेटा। चल, ऑल कॉम्पिटिटिव टेस्ट आर टफ, ऑल कॉम्पिटिटिव टेस्ट आर टफ, तो सारे के सारे कॉम्पिटिशन और टेस्ट और ये क्या हो जाएगा बेटा? टफ हो जाएगा। चलो डायग्राम देख लेते हैं बच्चा। ए बी, ए क्या बोलता है? एग्जाम इज टफ, एग्जाम इज टफ। बी क्या बोलता है? एग्जाम इज अ कॉम्पिटेटिव टेस्ट, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। ए बी इज नॉट द राइट आंसर बेटा, ए बी इज नॉट द राइट आंसर। सी डी, सी बोलता है एग्जाम इज नॉट अ कॉम्पिटेटिव टेस्ट, इट इज नॉट अ कॉम्पिटेटिव टेस्ट, इट कैन बी टफ, इट मे नॉट बी टफ, अगेन दिस इज नॉट द राइट आंसर। ए सी क्या बोलता है? ए एग्जाम इज टफ, ठीक है, एग्जाम इज टफ। सी क्या बोलता है? एग्जाम इज नॉट अ कॉम्पिटेटिव टेस्ट, ऊपर वाला नेगेटिव और अंदर वाला पॉजिटिव, ऐसा पॉसिबिलिटी नहीं है बेटा। फोर्थ डी सी, डी क्या बोलता है? एग्जाम इज नॉट टफ, एग्जाम टफ नहीं है तो पक्का है कि कॉम्पिटेटिव भी नहीं होगा। सी बोलता है इट इज नॉट अ कॉम्पिटेटिव टेस्ट, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी सी, ऑप्शन नंबर फोर्थ इज द राइट आंसर। कोई दर्द किसी को पूछेंगे भाई मेरे से, 30th का ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा राइट आंसर। हाँ ये क्या है, होप यू एंजॉयड द क्लास, अच्छी बात है, इंजॉय ही किया होगा बच्चों ने भाई, ठीक है। हाँ फंडा मेकर्स को सब्सक्राइब करें आप लोग, कैट प्रेप वाले ग्रुप को ज्वाइन करें, टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे ज्वाइन करें, फेसबुक पे ज्वाइन करें, इस नंबर पे फ़ोन करें अगर जीवन में दर्द है, हमारे पोर्टल fundamakers.com को विजिट करें, तो किसी को अगर ऑनलाइन कोर्स खरीदना हो तो बाकी सब चीज़ पे हम लोग अवेलेबल हैं। जल्दी ही हम लोग लाइव स्ट्रीमिंग, हाँ क्लियर है, ठीक है, जल्दी ही हम लोग जो है एक नया चीज़ लेके आ रहे हैं आप लोग के लिए, कि जो क्लासेस YouTube पे लाइव स्ट्रीम करते हैं, सेम चीज़ को हम लोग Facebook पे भी स्ट्रीम करेंगे, ठीक है। चलो ऋषभ ठीक है, करवा देंगे, ठीक है, सेम चीज़ को हम लोग Facebook पे भी लाइव स्ट्रीम करने का सोच रहे हैं, ताकि जो बच्चे हम लोग के यहाँ, बट वी सेलेक्ट बोथ नेगेटिव, नो बेटा इट वॉज नॉट नेगेटिव शगुन गौतम, इट वॉज नॉट नेगेटिव, इट वॉज नेगेटिव इसलिए चूज किया बेटा, ऊपर नेगेटिव था तो अंदर वाला भी नेगेटिव, वो आइदर ऑल का केस नहीं है बेटा, वो ऑल का केस है शगुन, तुम कंफ्यूज हो रही हो, ठीक है, एक बार चलो दिखा देता हूँ तुमको। हाँ हम लोगों ने डीसी को क्यों चूज किया है, ये ऑल कॉम्प्री आइदर का केस नहीं है बेटा, ये एक्स और वाई का है, तो इस केस में ऊपर वाला गलत होता है तो अंदर वाला भी गलत होता है, यानी कि ऊपर वाला नेगेटिव होता है तो अंदर वाला भी नेगेटिव होता है, यही चीज हम लोगों ने डीसी में चूज किया है। तुम इसलिए कर रही हो क्योंकि हाँ ठीक है, वो प्रेफरेंस का केस ही नहीं है, प्रेफरेंस का केस होता तब वो सही होता ना शगुन, जो तुम कह रही हो बेटा, ठीक है। चलिए तो हम लोग आप लोग को बहुत जल्दी फेसबुक पे यूट्यूब पे एक साथ स्ट्रीम करते हुए देखेंगे, फेसबुक पे देखने का मन हो तो फेसबुक पे देख लो, यूट्यूब पे देखने का मन हो तो यूट्यूब पे देख लो, जीवन में कोई दर्द नहीं है, जहाँ से भी आप पढ़ सको वहाँ से पढ़ सकते हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे फेसबुक पे या यूट्यूब पे हमसे बच्चे कहते हैं कि सर यूट्यूब पे हम लोग से मिस हो जाता है या फिर ऐसा कुछ जो भी कारण हो, लेकिन हम लोग चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक हम लोग पहुँचें, बाकी फेसबुक पे शेयर करना भी दोस्तों के साथ काफ़ी आसान होता है, ठीक है। That is all for the day. Thank you so much. God bless you. May you have a wonderful day ahead. See you tomorrow with the advanced level of logical connectives questions.
right? Very, very nice questions. We'll be bringing some brilliant questions tomorrow. Okay, bye bye. Take care. God bless you.